हेलो दोस्तों, बदलते मौसम का असर सबसे पहले खांसी के रूप में आता है। अगर बार बार दवाइयाँ लेने के बाद भी कफ सिरप पीने के बाद भी खांसी दूर नहीं हो रही है तो एक बड़ी समस्या बन सकती है। सूखी खांसी के बाद में ये टीबी के लक्षण भी हो सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जिससे आपकी खांसी हमेशा हमेशा के लिए छूमंतर हो जाएगी। तो चलिए नुस्खों पर। नंबर 1, 1 चम्मच शहद दिन में 3 बार लें, इससे आपको बहुत राहत मिलेगी। नंबर 3, प्याज, आधा चम्मच प्याज के रस में शहद मिलाकर दिन में 2 बार